जिस तरह से भारत के किसान मैं सिर्फ पंजाब उत्तर प्रदेश हरियाणा के किसान की बात नहीं कर रहा हूं ये सभी किसान जो दिल्ली की तरफ देश की राजधानी की तरफ कुछ कर रहे हैं वो देश के किसानों का प्रतिनिधित्व रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो सभी किसानों की आवाज उठा रहे हैं लेकिन उनको रोकने के लिए जिस तरह से घेराबंदी सरकार ने की है वो ठीक नहीं है अब तक सौ से ज्यादा किसान जख्मी हुए हैं बहुत लोगों को अरेस्ट किया है बड़े बड़े जेल बना लिए हैं ये क्या है स्वतंत्र हिंदुस्तान में हमारे किसानों के ऊपर इस तरह से जुल्म हो रहा है और मोदी जी विदेश में अमित शाह जी चुप कृषि मंत्री को कोई वार्ता का अधिकार नहीं राजनाथ सिंह जी बस सिर्फ तारीख पे तारीख बातचीत पे बातचीत आज भारत बंद का ऐलान किया है लेकिन मुझे लगता है कि यह संदेश पूरे देश में पहुंचा नहीं है भारत बंद का आने वाले दिनों में पूरे भारत में इस प्रकार का आंदोलन कैसे हो सकता है किसानों के लिए इस बारे में महाराष्ट्र में महाराष्ट्र विकास महाराष्ट्र महाविकास आघाड़ी भी चर्चा करेंगे वहां के जो नेता है आंदोलन करने वाले उनके साथ शिवसेना का निरंतर संपर्क चल रहा है हरियाणा पंजाब दोनों जहां जहाँ लोग पहुंचे हैं वहां उनको जो प्रमुख नेता है उनसे हमारा संपर्क चल रहा है और इस आंदोलन में किसानों के आंदोलन में महाराष्ट्र क्या योगदान दे सकता है इस बारे में हमारी हमारा निर्णय जल्दी हो जाएगा अशोक चौहान का बया, बयान आया कि इंडिया अलायंस जिस तत्वों पर बनी थी उस पर काम नहीं कर रही है और लोगों में कंफ्यूजन है और एक एक के एक के बाद लोग इंडिया अलायंस को छोड़ के जा रहे हैं देखिए अशो, अशोक चौहान छोड़कर चले गए जिनकी पूरी जिंदगी उनके परिवार की कांग्रेस पार्टी में गई जिनको सब कुछ कांग्रेस ने दिया वो चले गए तत्व की बात अशोक चौहान को को शोभा नहीं देती जो लड़ने वाले लोग हैं इस परिस्थिति से वो तत्व की बात कर सकते हैं। अशोक चौहान अगर नीतिमत्ता तत्व की बात करे आइडियोलॉजी की बात करे तो लोग उन पर हंसेगे तो ये बेहतर है कि आप चुप बैठिए आपने जो मार्ग का स्वीकार किया है वो ठीक है वो आपकी मर्जी आपकी मजबूरी आपका डर आम्ही असं मानतो माननीय उद्धव ठाकरे साहेब शिवसेनेचे पक्षप्रमुख यांची अशी भूमिका आहे देशाच्या राजधानीकडे हजारो शेतकरी पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश या भागातून निघालेले आहेत आणि त्यांना रोखण्यासाठी दिल्लीच्या सीमेवर रस्त्यावर खेळे ठोकणं सशस्त्र पोलिसांना उभं करणं हजारो लाखो भिंती उभ्या करणं अडथळे उभे करणं हे या स्वतंत्र हिंदुस्थानामध्ये लोकशाहीतून निवडून आलेल्या सरकारला आणि जे सरकार शेतकऱ्यांनी निवडून दिलं आहे बरं का त्या सरकारलाही शोभत नाही शेतकऱ्यांचा जो प्रश्न आहे विशेषतः एम एस पी एन एस पी शेतमालाला हमी भाव हा फक्त पंजाब हरियाणा किंवा उत्तर प्रदेशच्या शेतकऱ्यांचा विषय नसून हा देशातल्या शेतकऱ्यांचा आवाज आहे आणि पंजाबचे शेतकरी हे संपूर्ण देशाच्या शेतकऱ्यांचा आवाज उठवत आहेत अशी भूमिका शिवसेनेची माननीय उद्धव ठाकरे साहेबांची आहे त्याच्यामुळे ह्या शेतकऱ्यांच्या आंदोलनात महाराष्ट्रात महाराष्ट्र कसा योगदान देऊ शकेल याच्याविषयी त्यांच्या मनामध्ये काय विचार आहेत आणि लवकरच ते त्या संदर्भात आपली भूमिका जाहीर करतात दोन हजार चौदा पासून दोन हजार चौदा पासून सातत्यानं मोदी शेतकऱ्यांना हमी भाव मिळायलाच पाहिजे अशी मागणी करतायत गुजरातचे मुख्यमंत्री असताना एक जो कार्यगट निर्माण केला होता शेतकऱ्यांच्या प्रश्नावर त्या त्याचा एक अहवाल मोदींच्या नेतृत्वाखाली तयार झाला आणि तो अहवाल नरेंद्र मोदी यांनी प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग यांना सादर केला त्या सुद्धा मोदींची शिफारस आहे की शेतकऱ्यांना किमान हमीभाव मिळणं गरजेचं आहे आणि तो मिळायलाच हवा तेच मोदी गेले दहा वर्ष प्रधानमंत्री आहेत या काळात शेतकऱ्यांचा काय फायदा झाला तुम्ही इन्कम डबल करणार होतात शेतकऱ्यांना हमीभाव देणार होतात ते राहिलं बाजूला ज्या स्वामीनाथन आयोगाच्या शिफारशी आम्ही लागू करू अशी प्रधानमंत्री मोदींची भूमिका कायम राहिली त्यांनी त्या स्वामीनाथन यांना भारतरत्न दिला पण त्यांच्या शिफारशी जे स्वीकारायला तयार नाहीत हे ढोंग नाही तर काय आहे आणि शेतकरी दिल्लीच्या सीमेकडे कूच करत असताना त्यांच्यावरती बंदुका रोखणं तोफा रोखणं रणगाडे रोखणं लाठीमार करणं त्यांना जखमी करणं हे प्रयोग सुरू असताना अश्रुधराच्या नळकंड्या फोड फोडल्या जात असताना नरेंद्र मोदी परदेशा मधे अबू धाबी राजा बरबर मेजबानी जोड़ता हाशक मोटा अपमान है देखिए जुमला और मोदी ये एक सिक्के के दो पहलू हैं। आप जो पूछ रहे क्या रहेगा जुमला और मोदी में फर्क नहीं है 2014 से ये सिक्का इस देश में चलाने की कोशिश हमारे ही किसान और हमारी जनता कर रही है लेकिन अब लोग उग चुके हैं ये जुमला नहीं चलेगा मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बनने जा रहे हैं फिर एक बार सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठा चंदे की बात है एक गाना है फिल्म में चंदा हो चंदा अब लोग उनको पूछे कि क्या किया चंदा कहा है चंदा कहा से आया चंदा लगभग सात हजार करोड़ जिस तरह से बीजेपी के खाते में असंवैधानिक तरीके से आए है हाँ ये ब्लैक मनी है ये कालाधन है ये अपराध के मार्ग से आया हुआ पैसा बीजेपी ने राजनीति में इस्तेमाल किया सरकारें तोड़ने के लिए विधायक और सांसदों को खरीदने के लिए ये पैसे का इस्तेमाल किया ये सीधा सीधा पीएमएलए यानी मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनता है ये काला धन है काला धन का इस्तेमाल आया है हो गया है बीजेपी के खाते में गया है बीजेपी के खाते से और किसी खाते में चला गया है तो ये मेरी मांग है ईडी से अब उनकी जांच करिए और जब से ये काला धन बीजेपी के खाते में आया है तब के बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है उनको आप उनके ऊपर आप एफ आई आर लॉन्च करो और उनके ऊपर मुकदमा इसलिए देखिए चाइना का जो फंडिंग है वो पीएम केयर फंड में ज्यादा है और उसमें भी है एक वहां चाइना हमारे जवानों को मार रही है शहीद हो रहे जवान आपको मालूम है लडाख में घुस गए हैं और चाइना आपको फंडिंग करते उसका मतलब लडाख की जमीन आपने बेच दी पैसा लेकर चाइना से पैसा लिया हजारों करोड़ और हमारी जवानों की शहादत आपने कबूल कर ली और उस बदले में क्या आपने लड़ाक की जमीन हमारी बेच दी चाइना को जनता को समझना चाहिए ये कितने फ्रॉड लोग हैं ये लफंगे लोग हैं ये गुजरात लो अभी क्या बोलेगा और क्या नसीब अटल जी के ऊपर नहीं उसने ठिकरा फोड़ा है। वहां उस वक्त सरकार किसकी थी प्रधानमंत्री कौन थे मंत्री कौन थे अर्थमंत्र वित्त मंत्री छोड़ दीजिए ये सब मिली भगत थी काला ब्लैक मनी जो है ब्लैक मनी वाइट करके दूसरे रूट से अपने खाते में लाने का ये एक बहुत बड़ा प्रयोग हो गया और ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस है इसीलिए अब अरुण जेटली जी नहीं है तो उस वक्त के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जब से अब तक कितने राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के हुए हैं उसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलना चाहिए अगर हमारे ऊपर दो चार पांच लाख का मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलता है ये तो हजार करोड़ का मनी लॉन्ड्रिंग का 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 केस केस है सबसे बड़ा देश इतिहास ये मनी लॉन्ड्रिंग का चलना चाहिए आज के अध्यक्ष कौन है उसके पीछे वाले कौन थे दो से अब तक के सभी बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के ऊपर पी एक्ट के अनुसार मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलना चाहिए और तुरंत उनको अरेस्ट होना चाहिए हमारे महाराष्ट्र के मराठी चैनल पे एक प्रोग्राम चलता है हस्य जत्रा बहुत कॉमेडी फिल्म है बहुत कॉमेडी प्रोग्राम है ये जत्रा हम सब लोग देखते हैं। राहुल नारेकर ने एक नया हस्य जत्रा का एपिसोड लिखा है तो असली शिवसेना जो बाला साहब ठाकरे की है वो, वो शिंदे को दिया शरद पवार साहब अभी भी है उनकी पार्टी जो है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी व अजित पवार कुती अलो हसरे हस्य जत्रा आहे हे हसने का एकदम जोरदार धमाका आहे हस्य जत्रा स्वागत आहे आधी जरांगी पाटलांच्या प्रकृतीची काळजी आम्हाला वाटते माननीय उद्धव ठाकरे आज आणि उद्या <coughs> दौऱ्यावर निघाले होते मराठवाड्यात धाराशिव आणि आसपास आज आम्ही तो दौरा तूर्त स्थगित केलेला आहे कारण जरांगे पाटलांची प्रकृती ही बरी नाही आहे लोकांमध्ये अस्वस्थता आहे चिंता आहे कायदा आणि सुव्यवस्थेचा प्रश्न निर्माण झालेला आहे तिथे आणि ते लक्षात घेता समाजाच्या भावना लक्षात घेता हा दौराच आम्ही रद्द केलेला आहे